बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। चूँकि हम कांसी पे बात कर रहे हैं और 10 मेडिसिन की हम बात कर रहे हैं, तो आज हम एंटीमोनियम टार्ट के अलामात को स्टडी करेंगे। इसके साथ परटोसन हमारी एक दवाई है, उसके अलामात देखेंगे और स्पूंजिया के अलामात को हम आज इस वीडियो में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम एंटीमोनियम टार्ट की बात करते हैं। इस दवा के अलामात आईपीकाक की तरह होते हैं। अगर आप आईपीकाक को स्टडी करके और एंटीमोनियम टार्ट को स्टडी करके देख लें तो इसके अलामात में आप थोड़ी बहुत तब्दीली देख सकते हैं, और लेकिन पेपड़ों के जो अलामात हैं उसमें आईपीकाक और एंटीमोनियम टार्ट जो है इसमें आप मुकाबला कर सकते हैं। एंटीमोनियम टार्ट में सिवाय इसके कि इसमें नकाहत और ठंडा पसीना आता है, बाकी अलामात जो है आईपीकाक की तरह मिलते हैं। एंटीमोनियम टार्ट में बलगम सारी छाती में कड़कड़ाता है, सनसनाहट होती है, ढीली कांसी होती है, लेकिन बलगम खारिज नहीं होता। मरीज़ सांस के लिए जद्दोजहद करता है। छाती में कड़कड़ाहट वाली आवाज़ के साथ अक्सर नब्ज़ कमज़ोर और तेज़ होती है। फेफड़े कमज़ोर होते हैं और जुज़वी तौर पर वो मफलूज होते हैं। एंटीमोनियम टार्ट को हम चीचक के नतीजे में लाहक होने वाली जो कांसी होती है उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और बच्चे जब गुस्से में होते हैं तो वो अदल बदल कर कांसते भी हैं और जमाइया भी लेते हैं। तो इन अलामात में हम एंटीमोनियम टार्ट को कांसी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हम इसको नमूनिया और अस्थमा, दमा जिसको कहते हैं, उसके लिए भी एंटीमोनियम टार्ट को इन अलामात की मौजूदगी में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम परटोसन पे बात करते हैं। तो परटोसन जो है ये एक काली कांसी की दवा है और ये एक नसोड है। इसे हम काली कांसी के जब शुरू हो तो हम इसको इस्तेमाल करते हैं काली कांसी के आगाज़ में। तो अक्सर तो ये कई केसों को एक ही खुराक से केस को रफ़ा कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, या फिर अगर कोई केस लंबा हो जाए तो उसके दौरान ये मेडिसिन कम कर देता है। तो इसको ज़रूर अपने इस्तेमाल में ले आइए और इसको अपने क्लिनिक में रखिए। इसके बाद आते हैं स्पूंजिया टोस्टा, एक हमारा मेडिसिन है स्पूंजिया टोस्टा। इसको भी हम कांसी के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके जो अलामात हैं वो मैं आपको बता दूं। इसमें खुश्क कांसी और सा सा की आवाज़ जैसे आरा चलता है के साथ आवाज़ आती है। मीठे और ठंडे मशरूबात, तंबाकू नोशी और सर नीचा करके लेटने से इसमें ज़्यादती होती है। जब पढ़ा जाए, गाया जाए या बातें की जाए या नगला जाए तब भी इसकी कांसी में इजाफा होता है। गर्म चीज़ें खाने और पीने से बेहतरी होती है। सांस के साथ क्रूपी सनसनाहट की आवाज़ होती है। खुश्क भौंकने वाली कांसी जो कि गले में डांट होने के एहसास के साथ खंजरा में सरसराहट होती है। ये स्पूंजिया के अलामात हैं। और ये 3 मेडिसिन है। मैंने आप लोगों से एंटीमोनियम टार्ट की बात की। एंटीमोनियम टार्ट को अगर आप लोग स्टडी करें तो इसके साथ आईपीकाक भी स्टडी करें एंटीमोनियम टार्ट के साथ, और एंटीमोनियम क्रूड भी इसके जो पेपड़ों के अलामात हैं एंटीमोनियम टार्ट के साथ आप लोग अगर इन 3 मेडिसिन को आप इकट्ठा स्टडी करेंगे, इसकी कमी ज़्यादती और इसके अलामात को एक एक मेडिसिन के साथ एक दूसरे के सामने लिखेंगे तो आपको एक तो ये मेडिसिन आपको बहुत जल्द याद आ जाएंगे, और दूसरी बात इसमें जो डिफरेंस है वो आपको पता चल जाएगा। तो इसमें इसका इस्तेमाल जो है आपके लिए आसानी हो जाएगी। 3 मेडिसिन है, इसको आपने ख़ुद स्टडी करना है। एंटीमोनियम टार्ट, एंटीमोनियम क्रूड और आईपीकाक। इसके पेपड़ों के जो अलामात हैं वो आप स्टडी कर लें। शुक्रिया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। उसमें हम बेलाडोना और कई दूसरे मेडिसिन जो कांसी के लिए हम उनको इस्तेमाल कर सकते हैं उन पे बात करेंगे इंशाल्लाह। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए मैं आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।